एक सुंदर हरा तोता था जिसका नाम मीतू था। वह बहुत चुलबुला और होशियार था। मीतू हर सुबह गुड मॉर्निंग कहकर सबको जगाता था। वह अपने मालिक के साथ बातें करता, गाने गाता और नकल उतारता। बच्चे उसे बहुत पसंद करते थे और उसे दाना खिलाने आते थे। मीतू को आम खाना बहुत पसंद था। एक दिन वह उड़ गया। सब बहुत उदास हो गए, लेकिन शाम को मीतू वापस आ गया। वह पड़ोस से घूम कर लौटा था। सबने खुशी से झूम कर उसका स्वागत किया। मीतू फिर से सबका प्यारा बन गया। उसकी चहचहाहट से घर फिर से गुलजार हो गया।